by doubt, by blackness, only a bright light can encompass it. Let us hope that the light education wipe out the darkness, injustice, aggression, division in society and lead toward growth, liberty and equality. Now it's time for auspicious lamp lighting ceremony. I would like to call our all the artists, Speak Maker members to please come on stage. चिरागे शाम हो जुल्मत से भी मुस्कुराऊंगा, चिरागे शाम हो जुल्मत से भी मुस्कुराऊंगा, मुझे संभाल कर रखना, मैं वक्त पर हमेशा काम आऊंगा। हेलो स्कूल, take a moment to thank our organizers Speak Maker, who have made this event possible. Without their support, we would not be able to provide this unique opportunity to all of you. Let's give them a big round of applause for them. Now let's have a quick overview of what's in store for today. Speak Maker ka pura naam Society for Promotion of Indian Classical Music and Culture Amongst Youth hai. यह एक स्वैच्छिक युवा आंदोलन है जो भारतीय शास्त्रीय संगीत, शास्त्रीय नृत्य, लोक संगीत, योग, ध्यान, शिल्प और अन्य पहलुओं को बढ़ावा देकर भारतीय सांस्कृतिक विरासत को अमूर्त पहलुओं को बढ़ावा देता है। भारतीय संस्कृति का यह दुनिया भर के 300 से अधिक शहरों में अध्यायों वाला एक आंदोलन है। स्पीक मैके की स्थापना डॉक्टर किरण सेठ ने 1977 में IIT दिल्ली में की थी। Today we are fortunate one to have four artists of Odia classical music. They are Janvi Behera, a devoted and dedicated Odissi. Janvi Behera, a devoted and dedicated Odissi dancer, was initiated into a dance at tender at age the tutelage of Guru Shri Ramesh Chandra Jaina and Guru Shri Yudhishthir Nayak. Known for her skillful expression and gracious moves, she has carved a niche for herself as a soloist. Further, she honed her skills under the strict vigilance of Padma Shri Guru Srimati Aruna Monte and Padma Shri Guru Shri Gangadhar Pradhan at Odisha Dance Academy. She is a recipient of Ustad Bismillah Khan Yuva Puraskar by Sangeet Natak Academy, New Delhi, a recognized artist of Doordarshan Kendra, Bhubaneswar, and also an empaneled artist of ICCR New Delhi and Speak Maker. She has performed across the length and breadth of the country and has also performed in other countries in the USA, Canada, Japan, UK, China, and many more. The multifaceted artist Janvi has unique and extraordinary skill of making flower rangolis. She has also hosted one-of-a-kind exhibition of flower rangolis, first time in Odisha at the Central Lalit Kala Academy,
laid by her creative streak. Janvi is also a designer by choice and runs her own brand cum design house, Janvi's Craftogram. Now, Haripriya Swan is another renowned Indian classical singer from Odisha. She was born on December 10, 1986, Bhubaneswar, and started singing a very young age under tutelage of her father, late Sri Vasudev Swan. Some of her notable achievements including winning the All Indian Radio Young Musician Award twice, performing at United Nations headquarters in New York, a city, collaborating with several cities, and collaborating well-known artists across different genres. In terms of education, she completed her graduation in music from University of Delhi and went to receive a master's degree in vocal music from the University of Mysore. Her repertoire including a wide range of traditional contemporary song in various languages such as Hindi, Bengali and Sanskrit. One interesting fact about Haripriya's career is that she has also ventured in playback singing for Bollywood films. Some of her notable film credits include Jab We Met and Rock On. She was also released several solo albums and collaborated with many prominent names in industry, including Pandit Ravi Shankar and Ustad Zakir Hussain. Additionally, she ran a music school called Shruti School of Music, which was provided training Indian classical music and aspiring students. Here an introductory speech of can be used to introduce Haripriya Swan. Haripriya Swan is one of Indian most talented vocalists who made significant contribution on the world of Indian classical music. With her expectation skills and dedication to her craft, it's no wonder she was widely regarded one of the finest singers of our time. Now the next artist is Ashish Kumar Pare. Ashish Kumar Pare is a renowned Odia vocalist who was born on January 1, 1985 in Bhubaneswar, India. He started playing the violin at an early age and has since won numerous awards and accolades for his performance. Some of his notable achievements including winning All India Radio Young Musician Award in 2004, and performing prestigious venues such as United Nations headquarters in New York City. After completing his initial training under the guidance of Padma Shri Govind Prasad Mishra, Ashish sir went on to study music at the University of Delhi. He then pursued further studies at Royal College of Music in London, where he received a master's degree in violin performance. Currently, Ashish sir is based in Mumbai and works as a freelance musician, teacher and composer. In addition to his solo career, he also performs with various orchestras and ensembles around the world. Ashish Kumar Pare is a talented Odia violinist who began playing the instrument at a young age. Thank you. Now the Swami Ranjan Nayak. Aaj hamare saath upasthit hai Sri Swami Ranjan Nayak ji, जो गुरु श्री बनमली महाराणा के शिष्य हैं. एक युवक कलाकार जो आज हमारे उपस्थित होकर अपने मडाला विद्या यंत्र के हमारे मनोरंजन करेंगे. मडाला पूर्वी भारतीय राज्य उड़ीसा के मूल निवासी एक तालवाद्य यंत्र है. यहाँ पारंपरिक रूप से राज्य प्राचीन शास्त्रीय संगीत उड़ीसी संगीत में प्राथमिक वाद्य यंत्र के रूप में उपयोग किया जाता है. थैंक यू. अनवेंट आर्टिस्ट of classical Odia performance on the stage, give them a big round of applause. Thank you. आप लोग बोर हो गए हो इतना समय वेट करते करते? थोड़ा नहीं. आप लोगों की जो अनाउंसमेंट है आप खुद तैयार किए हो. बहुत अजीब अजीब एडिशन हो गया है. उड़िया डांस नहीं है, ये उड़ीसी डांस है. उड़िया वोकलिस्ट नहीं है, उड़ीसी वोकलिस्ट है. और जो वायलिन में है वो हिंदुस्तानी भी करते हैं और उड़ीसी भी बजाते हैं. तो थोड़ा जब करेक्शन करते हैं ना वो ज़्यादा मत करिए, कि जिसको जानकारी होती है तो बेटर होती है, नहीं होती है तो फिर गड़बड़ हो जाता है. ठीक है ना? सो नेक्स्ट टाइम वो थोड़ा ध्यान रखिए
उड़ीसा और उड़ीसी में वो हो जाते कि उड़ीसी शैली है, उड़ीसा राज्य है, उड़िया है भाषा। समझ में आया आपको? यहाँ क्लियर कर दिए तो आपके आपके मन में भी वो क्लैरिटी रहे, राइट? तो बहुत ज्यादा फॉर्मल नहीं करती हूँ मैं, चलेगा ना आपको? फॉर्मल नहीं करना मुझे। मेरी लाइफ की स्टोरी अगर बताऊं तो मैं 30 मार्क्स आने के लिए, पास होने के लिए पढ़ती थी। पता है मुझे ये बहुत अच्छा लगा होगा आप लोगों को, टीचर्स बहुत गुस्से में होंगे ये क्यों बताए मैडम, 30 मार्क्स आ जाए भगवान, जिस दिन रिजल्ट निकलेगा कैसे पास कराते, मुझे ये चढ़ाऊंगी वो चढ़ाऊंगी तो पास कर दे मुझे। ये सच्चाई बता रही हूँ आपको। और ये पीजी मेरा हुआ जब मेरा लड़का स्कूल जाने लगा, मैं पीजी की फिर से, मेरे फादर बोले कि पीजी कंप्लीट नहीं कर पाई, पढ़ाई में इतनी खराब हो, वो नहीं दिखता फादर को, वो बोलते पढ़ाई तो कंप्लीट कर। फिर मैं गई पढ़ने के लिए, खराब भी लग रहा था इतना बड़ा गैप के बाद फिर पढ़ाई करने जा रही हूँ, और जो आए थे नए स्टूडेंट हैं वो फ्रेशर्स हैं, तो लगा कि नहीं अभी तो पढ़ना था, पढ़ना पड़ेगा। कच्चा सो जाता था रात को 12 बजे, 12 से 3 जो जम के पढ़ाई की, फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन। तब मुझे लगा इसका मतलब मेरी जो सोच है ना वो कम था, मेरी सोच 30 मार्क्स का ही था इसलिए मैं उतना तक पढ़ती थी। जब लगा मैं ज़्यादा करूँगी क्योंकि अभी मुझे खराब लगेगा, क्योंकि मैं इसके बीच में बहुत उम्र में बड़ी हूँ, ये लोग फ्रेशर्स हैं, तो मुझे लगेगा बहुत अजीब लगेगा ना, सब फर्स्ट क्लास में होंगे और मैं 30 मार्क्स में। तो आपकी सोच अगर बढ़ाओगे तो आप मीट कर पाओगे। अगर सोच ही छोटी है, अरे खुद के एग्जाम्पल में मैंने वो देखा, सोच ही छोटी रखूंगी तो 30 मार्क्स ही आने वाले हैं, वो भी प्लस टू में मेरा 46% आ गया था, मैं बड़ी खुश, 46% आ गया। और मेरा लड़के का 10th में 94.2% आया था। वो फिर परेशान, मम्मा मुझे चेक कर, रीचेकिंग करे देना है, रीचेकिंग के लिए देना है मुझे, कहीं तो गड़बड़ हुआ, कम हो गया जा, मेरा तो 49 भी नहीं आया था, रहने जितना है अच्छा है। उसका सोच और बड़ा है इसलिए उसको लग रहा था कि नहीं और मुझे करना है। तो मैं अपने को खुद को ही देख रही थी कि कहाँ पर, लेकिन डांस में मुझे बहुत ऊपर देखना था कि मैं अच्छी कर गई, बहुत अच्छी कलाकार बनना था मुझे, अच्छी कलाकार, रिनाउंड कलाकार नहीं, अच्छी कलाकार, डांस जो सबके मन को छुए, मेरे मन को पहले छुए, उसके बाद दूसरों को कनेक्ट कर पाए। पहला मोटो ये है, कलाकार तो बाद में होंगे, अच्छे व्यक्तित्व होना चाहिए, सोल अच्छा होना चाहिए। ऐसा बोलते हैं कि जो भी कला हो, जो भी हो, आपके अगर अंदर अच्छा है ना, वो आपके काम में रिफ्लेक्ट हो ही जाता है। अब देखना, कोई भी अच्छा जो आदमी है, औरत है, गर्ल्स है, बॉयज है, जो कुछ भी करता है ना उसमें अच्छाई ज़्यादा दिखती है, क्योंकि वो अच्छा है, सो रिफ्लेक्ट जरूर करता है उसमें। तो डांस करते करते मुझे पता ही नहीं चला मैं कब फ्लावर रंगोली डिजाइनर बन गई, करते करते आ गया और प्रोफेशनली करने लगी। और आप गूगल करोगे जाह्नवी बेहरा वीडियोस में तो आ जाएगा, वो मेरा वीडियोस है। फिर उसको और बढ़ाती गई, शादियों में डेकोरेशन करना, ये सब मेरा प्रोफेशन। दूसरा जो प्रोफेशन है वो इवेंट का है, वो भी चलता है, एक डिज़ाइनर हाउस बनाई थी, वो बंद कर दी फिलहाल अभी मैंने, क्योंकि बहुत सारा काम इकट्ठे करना बहुत डिफिकल्ट होता है, क्योंकि डांस को, डांस मेरा शोल है, सोल मतलब मैं डांस करती हूँ तो मैं अंदर से खुश होती हूँ, तो मुझे वही करना होता है जो मैं अंदर से खुश होती हूँ। मुझे क्रिएटिव चीज़ें बड़े पसंद हैं,
आप में कभी कुछ कला अंदर छुपा बैठा हो, आप खुद वो सर्च करना। और उम्मीदें, आशाएं और टारगेट क्या करना, बड़ा या छोटा, कितना बड़ा, बहुत बड़ा करो ताकि पहुंचने की कोशिश भी उतना रहे। अपना साइड हो जाओगे क्योंकि मुझे वो कनेक्शन नहीं बन पा रहा है, बीच में आ रहे हो इस तरह वाले। थोड़ी सी डांस पहले कभी देखे हो, नहीं देखे हो? हाँ, क्या देखे हो? यूट्यूब पर। नहीं, सामने कभी देखे हो? नहीं देखे हो? इंडिया में कितने क्लासिकल डांसेस हैं? जीके इतना खराब है? 8 क्लासिकल डांसेस है। कितने हैं? भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, ओडिसी, कथक, मणिपुरी, सत्रिया, कथकली, मोहिनीअट्टम। एक स्टेट है जिसका 2 क्लासिकल डांसेस है, वो है केरला, जिसमें कथकली है, मोहिनीअट्टम है। 2 राज्य ऐसा है जिसमें राज्य के हिसाब से उसका नामकरण हुआ है, कौन सा? बस, वेरी गुड, इसमें स्मार्ट बन गए। और आभूषण के बारे में बता दो ताकि कभी आगे आप डांस, थोड़ी सी डांस देखोगे तो पहचान जाओगे। ये देख रहे हो, ये नेचुरल थर्मोकोल से बनता है, इसको टाहिया बोलते हैं। जो जगन्नाथ जी को देखा है आपने, जगन्नाथ जी भी मुकुट जैसा उनका टाहिया होता है, उनको टाहिया बोलते हैं। उसी को रिजेंबल करके उड़ीसी नृत्य में भी टाहिया पहने जाते हैं। और ये है बेंगोपाटिया, जो 3 लेयर वाला होता है। और इसको बेंगोपाटिया बोलते हैं। ये 2 चीज़ें हैं जो आप देखना तो श्योर करना, ये उड़ीसी नृत्य है। उड़ीसी नृत्य में अगर लड़का डांस किया तो ये तो नहीं लगाएगा, फिर क्या सिंबल होगा जो आप पहचान जाओगे? क्या बोलो, आप शब्द में बोलो, बेल्ट। हाँ, ये क्या है, ये सुनाई नहीं दे रहा? अभी बेल्ट बोल लो, बेंगोपाटे याद नहीं रहेगा, बेल्ट। तो बेल्ट देखोगे तो पहचान जाओगे कि ओडिसी डांस है। तीसरा, कोई और 7 क्लासिकल डांसेस में व्हाइट ज्वेलरी यूज नहीं होते, सिर्फ ओडिसी में यूज होते हैं। और ये जो ज्वेलरी है बहुत बारीक काम वाला है, इसको फिलिग्री वर्क बोलते हैं, जो कि कटक करके एक शहर है उड़ीसा में, बहुत फेमस है इस काम के लिए। इसीलिए उड़ीसा के वो फेमस काम के जो ज्वेलरी बनते हैं उसी को हम ओडिसी डांस में पहनते हैं। श्योर हो गया, थोड़े बहुत आइडियाज हो गए आपको? ये नृत्य शैली आपको बोर लग रहा है? बोर लगेगा तो बोलना, फिर आपको थोड़ा डांस करा देंगे। एक मजेदार कहानी सुनाती हूँ। ऑफिसर्स ट्रेनिंग चल रहा था रेलवे डिपार्टमेंट का, मुझे एक लेक्चर डेमोन्स्ट्रेशन के लिए बुलाए थे। मैं बोली थोड़ी देर खड़े हो जाइए, थोड़ा हाथ ऐसे रखिए, थोड़ा सा ऐसे बैठ जाइए। बैठ गए, बड़े मज़े से बैठ रहे हैं, अपन कर भी रहे हैं बहुत अच्छे से, उत्सुकता से कर रहे हैं। मैं बोली अभी आप लोग बंदर बन गए। अच्छा, हम लोग आप बंदर बना दिए तो पता नहीं चलता तो कितना इंटरेस्टिंग लगता है, जिसको पता होगा तो नहीं करते वो ना। नहीं नहीं, ऐसा क्यों, कैसे करना है? तो ऐसे मजेदार किस्से तो होते रहते हैं। कलाकार के जीवन में जितना स्ट्रगल रहता है उतना ही खुशी, उससे ज़्यादा खुशी रहता है जो साथ में ट्रैवल करते हैं। अभी 2017 में हम लोग गए थे सीरिया, पता है ना सीरिया का सिचुएशन जो है। उस समय पे मैं फेसबुक पे पोस्ट की थी हम जा रहे हैं, भारतप्रिया मैडम भी मेरे साथ थी, हम लोग 6 जन गए थे। सब लोग बोल रहे दिमाग अगर सही होता है कोई ऐसा डिसीजन नहीं लेता कि सीरिया जाओ। मैं बोली अच्छा, तो यू शुड थिंक लाइक 10 टाइम्स बिफोर गोइंग, ऐसे तो बहुत सारे मैसेज आए। तो बोले जब जिस दिन हम निकलने वाले थे सुबह बड़ा अक्षर में निकल आए कि ऐसे ऐसे रसायन ये छोड़ के ऐसे ऐसे ब्लास्ट किया गया है सीरिया में।
फिर भी हम लोग निकले। 7 दिन पहले ही ब्लास्टिंग हुआ था। हम निकले, नसीब अच्छा है, बहुत सबसे ज़्यादा अच्छा टूर रहा। ओपेरा हाउस कहते थे वहाँ का सबसे बड़ा जो ओपेरा हाउस है, वो टिकेटेड शो था और फुल पैक था। परफॉर्मेंस होने के बाद हम लोग स्टेज से 45 मिनट तक बाहर नहीं निकल पा रहे। लोग इतने अटैच्ड हो गए, मतलब इतने खुश हो गए। इंडियन कल्चर के प्रति उनका जो आग्रह था वो हमें भी इमोशनल कर दिया। और इन इतने भीड़ के बीच में कोई पूछ रही है कि कैन आई टच योर फीट, एकदम से बोले कौन है ये, वो अभी तक भी टच में है, मतलब यू आर माय गुरु ऐसे लिखती रहती है। उनकी इमोशन कितना, इंडिया के प्रति उनका इमोशन वो बहुत अच्छा था। हम लोग भी बहुत इमोशनल हो गए। 45 मिनट तक हमें छोड़ ही नहीं रहे थे कि इतना सुंदर परफॉर्मेंस जो भी हो, लेकिन इंडिया कल्चर के प्रति उनका प्रेम था इसलिए वो उनका इतना टच कर पाया। तो ओडिसी के बारे में आप लोग गूगल किए हो? नहीं किए? बिल्कुल नहीं किए। ये नृत्य शैली मंदिर के अंदर से शुरू होके अभी स्टेज पे परफॉर्म हो रहा है। मंदिर के अंदर जब डांस था तब क्या था, मैं थोड़ा उसका झलक दिखलाऊंगी, क्योंकि वो डांस फॉर्म चेंज हुआ धीरे धीरे, कैसे वो ओडिसी हुआ। जो मंदिर के अंदर था एक नृत्यांगना, जबकि वो लेडीज औरतें बाहर नहीं निकलती थी, तो जो लेडी अपने को डांस के लिए समर्पण करना चाहती थी वो जाके मंदिर के अंदर सिर्फ अपने भगवान जी के लिए अपने जीवन को समर्पित करती थी और सिर्फ उन्हीं के लिए परफॉर्म करती। दरवाज़ा बंद होता था, वो अपने भगवान के लिए गाना गाती थी और नृत्य प्रदर्शन करती थी। वो शैली को महारी बोला गया उड़ीसा में, वो शैली को देवदासी बोला गया आंध्र प्रदेश में। नृत्य शुरू करने से पहले हम भूमि प्रणाम करते हैं। भूमि को हम क्या मानते हैं? माँ मानते हैं। माँ के ऊपर नृत्य करेंगे उनको कष्ट होगा, इसीलिए हम भूमि को प्रणाम करते हैं। माँ इतने कष्ट देने जा रहे हो आपको, तो हमें माफ़ कर दीजिए। नृत्य के अंत में फिर से करते हैं, इतना देर जो कष्ट दिए इसके लिए हमें माफ़ कर दीजिए। अभी मैं दिखाती हूँ आपको महारी डांस। महारी डांस में टेक्निकलिटी बहुत ना के बराबर था, जो जैसे धीरे धीरे मैं बताऊंगी आपको, देख लेना पहले फिर आपको बताऊंगी। ये भावपूर्ण डांस ज्यादा है। स्ट्रेट रखना है, ये टॉर्सो मूवमेंट करना है, हिप टाइट रखना है, मूव नहीं करना है। और इसी के दूसरे एक शैली है जिसमें हिप मूवमेंट करते हैं लेकिन हमारे शैली में नहीं करते हैं। तो ये टेक्निकलिटीज हमारे अंदर भरा हुआ है। जब वो महारी डांस में टेक्निकलिटी नहीं है कुछ भी, मतलब अपने अंदर से जो भाव आते हैं उसी में डांस के अंदर था। झूली भी तो आज ये था कि भगवान को जैसे झूला झूला रहे हैं,
ये भाव था अपने भक्त, महारी मतलब भगवान के भक्त हुई, वो अपने भगवान के प्रति जो भाव है वो प्रकट करती है नृत्य और संगीत के माध्यम से। फिर ये शैली बाहर आया, वो गोटीपो बना। गोटीपो मतलब जैसे कि मैंने बताया कि लड़की या औरतें दे आर नॉट सपोज टू कम आउट एंड डांस ऑफ कोर्स, तो उनको लड़कियों का वेश बनाया जाता जब तक उनको मूछें ना निकल आए। 12 साल तक उनको लड़कियों का वेश बना के ऐसे ही उनको ड्रेसअप करते थे, ताहिया नहीं पहनाते थे, ऐसे फूल लगा देते थे, प्रॉपर ऐसे कॉस्ट्यूम नहीं है, थोड़ा डिफरेंट करके। आपका भी शायद स्पिकमेके का गोटीपो डांस भी देखोगे, उसमें बहुत ज़्यादा एक्रोबेटिक डांस होता है जो मैं नहीं दिखा पाऊँगी, लेकिन वो थोड़ा डांस का स्टाइल दिखाऊंगी अभी आपको, थोड़ा वॉच करना ताकि मैं डिफरेंस बता पाऊंगी गोटीपो और ओडिसी का क्या डिफरेंस हुआ। राइट, अटेंटिव होके देखना आप लोग, मैं सुनना चाहूँगी क्या ऑब्जर्व किए। थोड़ा बदल गया, ये जो मूवमेंट है उसको टॉर्सो मूवमेंट कहते हैं, साइड टू साइड करते हैं, फ्रंट टू बैक करते हैं और सर्कुलर भी करते हैं, जिसके वजह से ओडिसी नृत्य बहुत सर्कुलर दिखाई देता है। ठीक है, अभी गणेश वंदना करते हैं। गणेश जी के बारे में आप लोग जानते हो, उनका क्या बताऊँ मैं, डिस्क्रिप्शन क्या दूँ। भक्त अपने भगवान के लिए जो शब्द निकला है वो बताते हुए यहाँ पे डिस्क्रिप्शन किए हैं। गौरी वंदन, गौरी मतलब कौन है, आप उनके लड़के हो। विघ्न विनाशन, जितने भी विघ्न आते हैं उसको आप दूर कर देते हो, आप वही गणेश हो। बीच में एक संचारी आता है, संचारी मतलब मैं क्या बता दूं, एक लाइन है जिसको रिपीटेटिवली करते हैं और उसका एक स्टोरी बनाते हैं, उसको संचारी बोलते हैं। एक जगह पे ऐसा आएगा, शिव और पार्वती बातें करते हैं कि दोनों को भेजो परीक्षा के लिए, सारे ब्रह्मांड को जो कवर करके फर्स्ट आके पहुंचेगा उसको ये ताज पहनाया जाएगा। फिर कार्तिक चले कहाँ पर, लेकिन गणेश देखे कार्तिक तो चले गए, मैं अब क्या करूं, वो क्या किए थे। फिर माता पिता खुश हुए और उनको पहनाए और वो सबके मन में हर्ष प्रदान करते हैं, हास्य प्रदान करते हैं, खुश रखते हैं। ये एक छोटा सा पीस है गणेश वंदना जो मैंने कोरियोग्राफी किया है। Thank you.
Thank you.
सब कुछ समझ में आया? इतने तो स्मार्ट नहीं हो, वो तो पक्का पता है मुझे। ये क्या था? क्या एक जन बताना, आप बताए। चूहा, वेरी गुड। अरे सच में स्मार्ट हूँ, मुझे लगा था ऐसे ही बता रहे। ओके, अभी जो मेरा जो बोलते हैं ना सिग्नेचर डांस, वो मैं अकेले नहीं करती, सबको लेके करती। इसको थोड़ा और हटा सकते हैं पोडियम? तो आप सबको भी मेरे साथ जुड़ना पड़ेगा। बस बस सालों कैसे जुड़ेंगे, कोई भागना मत। और जो मुझ पाते हैं तो उसी की पहले पकड़ते। आप अब डांस करते हैं, कोई पनिशमेंट दो? इतना दो देर जो आप वेट किए इसका एक पनिशमेंट देते हो, चलेगा? अरे इतने अच्छे बच्चे हो, सही में ये मैं कहाँ आ गई? हाँ हाँ ठीक है, बहुत ज्यादा तारीफ खुद की मत करो। ठीक है, नाक पकड़ो अपना, बहुत कस के पकड़ना, कस के पकड़। सब लोग करना, जो नहीं करेगा उसको तो पहले जाके बोलूंगी तुम क्यों नहीं कर रहे हो। अभी काट दो, काट दो अपना नाक। आपस में बात नहीं करना, बात करोगे तो काम नहीं कर पाओगे। जब मैं डांस कर रही थी बात की नहीं की ना? डांस करने से, बात करने से डांस नहीं हो पाएगा। जब मैं बात करती हूँ तो कहाँ डांस करती हूँ, खड़े होकर बात ही करती हूँ। नाक पकड़ो, कौन से हाथ में पकड़े? राइट हाथ में। तो लेफ्ट हाथ ऐसे लो, राइट हाथ को थोड़ा आगे ले लो, बीच में से निकालो, कट गया, फिर से काटो। वन पकड़ो, टू हाथ उठाओ, थ्री कट करो, फिर से बोलो। वन टू, किसका कटा था नाक? सुपर्णा का। थ्री कौन? अच्छा राक्षस की बात आती तो कितना तुम्हारे अंदर वो नहीं दिखता है, थोड़ा तेज हो जाते तो अंदर कहीं ना कहीं वो राक्षसपन तो है नहीं है? है ना? देखो मैं पकड़ ली, रावण की बहन थी, देखने में थी वो कैसी? आपस में बात नहीं, जितना पूछोगे उतना बताना। देखने में थी वो कैसी? कैसी थी? बदसूरत। देखी वो अपना चेहरा कहाँ पर? पानी में। और देखी वो खुद ही डर गई, लेकिन सभी देखी कौन जा रहे थे? राम, मतलब हम दिखाते हैं ये है, ये क्या है? तीर। और ये धनुष। ये मुद्रा अगर हम ऐसे दिखाएंगे कोई एक मेल को दिखाने का सिंबल है, लेकिन ये यहाँ आ गया तो धनुष बन गया, और यहाँ आ गया तो क्या बन गया? शिवलिंग बन गया। सो मुद्रा वही है, जगह बदल जाता है तो उसका मीनिंग बदल जाता है। तो देखी किसको वो, और देखिए वो क्या हो गई? फिर सोची, देखने में हूँ मैं, फिर वो क्या थी? रूप बदल के बना दी अपनी सुंदर, क्या ये सुंदर सुंदर बन गई वो पूरा सुंदरी। फिर जा पहुंची किसके पास और क्या बोल? आपको बोलना है, मैं एक्शन में दिखाऊंगी आपको, लेकिन बोलना है। बहुत
विवाह कर लीजिए। श्री राम क्या बोलते हैं? मेरे पास कौन है? वो भी आप मेरे। लक्ष्मण के पास वो पकड़ी हाथ में माला और चली किसके पास? लक्ष्मण जी को माला पहनाने गई तो लक्ष्मण जी क्या बोले? मेरे भाई संसार के सर्वश्रेष्ठ हैं, आप तो उन्हीं के पास। फिर वो पकड़ी हाथ में माला और चली किसके पास? पहनाने गई तो वो मना कर दिए तो फिर किसके पास आई? फिर लक्ष्मण जी मना कर दिए तो किसके पास? फिर उसको पता चल गया ये लोग मेरे से छल कर रहे। फिर माला और मारने गई सीता मैया को, पकड़ के लेके आए लक्ष्मण और क्या किए और क्या कर दिए? और छुपाई वो अपना नाम और जाके किसको बोली? क्या बोली? रावण किसको भेजे? हिरन, वो भी सोने के हिरन। ये है चंचलता दिखाते हुए मुद्रा, वही है। ये हुआ हिरन चंचल में दिखाए, इसको गाय के दिखाएंगे। मुद्रा वही है, ये गाय हो गया। फिर से मुद्रा वही है, घोड़ा दिखाएंगे। कैसे दिखाएंगे? मुद्रा लेकिन वही है, चलन बदल गया इसलिए उसका मीनिंग बदल गया। इसको बोलते हैं बॉडी लैंग्वेज। कहाँ हम लोग चेंजेस किए? मुद्रा तो वही था, बॉडी में चेंजेस दिखाए हमको। आंखों में है हिरन दिखाते तो थोड़ा चंचल गाय होते, इनोसेंट आइस, उसके हिसाब से आपको डिफरेंट डिफरेंट दिखाना पड़ता है। इसको क्या बोलते हैं? बॉडी लैंग्वेज का डिफरेंसेस। फिर सोने के हिरन को देख के सीता मैया के मन में क्या आया? लालच। और वो क्या करने लगी? पत्ता तोड़ के और क्या करी? पास आया तो उसको क्या किया? लेकिन वो फिर जाके किसको बोली? जाओ मेरे लिए, एक एक करके बोल रहे। फिर राम जी कहाँ चले? उधर से क्या सुनाई दिया? राही लक्ष्मण। राही लक्ष्मण सुनते ही सीता मैया और जाके किसको बोली? जाओ अपने। लक्ष्मण जी क्या बोलते हैं? मेरे भाई को मानने वाला आप तो निश्चिंत रही। सीता मैया बोली तुम्हारे मन में खोट है। ये सुनते लक्ष्मण क्या कहे? नहीं सुन सकता। फिर क्या निकाले और क्या कर दिए? कितने? एक, दो और पांच और कितने? और कितने? अभी कितना हुआ? कितने दिखाई खींचे? और क्या बोले? एक एक करके बोलना। फिर वो कहाँ चले? फिर उधर से कौन आया? ऐसा करो हाथ, सारे राक्षस बन गए। उधर से कौन आया? और देखा सीता मैया। फिर जाने लगा वो, लेकिन रेखा के ऊपर पैर रखते ही क्या हो गया? आग लगी। फिर पड़ गया वो और क्या किया? क्या बन गया? फिर जाके क्या बोला? सब लोग एक साथ बोलना, 1 2 3। ऐसे बोलोगे तो कोई भी भिक्षा नहीं देने वाले। थोड़ा प्यार से बोलो, 1 2 3। फिर सीता मैया आई और क्या की और क्या बोली? एक एक करके बोल, एक एक करके। साधु महाराज बोले हम
मिले हमें नहीं चाहिए भिक्षा। सीता मैया क्या बोले? फिर पकड़ी वो भिक्षा थाल और कहाँ चली? एक दो और इधर सीता कौन बनेगी? मोटी सीता को अभी कौन जीतेगा वो तो डिपेंड करता है, किसको कौन है। राम कौन बनेगा? आप आओ राम बनने के लिए, आ जाओ, जूता निकाल के आ जाओ। इसको मैं गोदी में उठा के ले जाऊं। राजाएं सब आए हुए हैं और उसको उठाने की कोशिश करेंगे, लेकिन किसी से नहीं उठेगा, सिर्फ कौन उठा पाएंगे? राम। तो आप लोगों को आके उठाना है, लेकिन ऐसे आके ऐसे मत उठा देना, थोड़ा स्टाइल से आना, एकदम स्टाइल से आना, मुझ कुछ दिखाना, मसल दिखाना, ऐसे करना। फिर जो भी जितना तड़का मार सकते हो आपको फ्रीडम है इसकी, ठीक है? तड़का ऑन, आप पहले शुरू करो। शशांक अरे नीचे तो बैठो, नीचे तो रखा है, आप ऊपर से और क्या, झुक जाओ पूरा, बैठ जाओ। एक्सप्रेशन से सांस में करना, छोड़ो फिर आओ। हंसना नहीं है, आप हार गए हो, कैसे हंस सकते हो? छोड़ो फिर नेक्स्ट। होएगा कुछ लगता है, ये हो रहा है। अरे उठ जाएगा, हमसे ना हो पाएगा। हाँ एक्शन में करना है, कहाँ या तो शिव धनुष है तो सारी चीजें तो एक्शन में चल रहा है। यहाँ कहाँ गणेश बैठे थे, यहाँ कहाँ शिव बैठे थे, सब तो मैं एक्शन में कर रही थी ना। तो मुझ तो मैंने क्या देखा। अभी राम को आना है, आप आओगे, इसको उठाओगे, सीधा रखोगे, फिर पकड़ के तोड़ दोगे, ठीक है? आओ प्रणाम करना, पहले प्रणाम करना। लेकिन जो अंदर था ना वो बाहर आया, बहुत अच्छा लगा देख के, इतना तो आया, और सेकंड राउंड करते तो और भी ज्यादा आता। आई एम वेरी श्योर फिर से कराएंगे इनको, बंदर बना दे, ठीक है? बंदर बनते बनते अपनी जगह पे जाओ, ऐसे करते करते कूदते कूदते जाओ। बैठ गए सारे, शांति। गर्ल्स आपको नहीं करना है, बंदर नहीं बनना है। अरे बंदर बहुत मजा आता है, पता है? बना दीजिए, बना दीजिए, बना दीजिए।
नहीं आता है ना, मजा आता है। नहीं मजा आया तो कोई भी कैरेक्टर हो आप उसको अपने को उसी कैरेक्टर में डाल देना है, फिर अपने आप निकल आएगा। जब तक वो सेपरेशन रहेगा तो आएगा नहीं, राइट। अब मैं अपनी अंतिम प्रस्तुति के चलते हैं। हो गया इतना तो करिश्मा यहाँ नहीं दिखा पाई, वहां क्या कर रहे हो? चुप बैठो। अभी मैं झूला झूलूंगी, लेकिन झुलाएगा कौन मुझे? आप सब झुलाओगे? यहाँ पे मान लो कि दो रस्सी है, एक तरफ आप लोग पकड़े हो, एक तरफ आप लोग पकड़े हो। मैं झूलूंगी, लेकिन आपके हिसाब से मैं नहीं झूलूंगी, मेरे हिसाब से आप झूलोगे, मैं मुझे झुलाओगे। समझ में आया? तो मैं जिस तरह मैं ऐसे गई तो आप किस तरफ जाओगे? हाँ वो दिखाओ एक्शन में, तो पीछे की तरफ ऐसे कौन दिखाते हैं? ऐसे दिखाओगे ना, फिर आगे आऊंगी तो अभी मैं ऐसे गई तो कैसे दिखाओगे? आपको बॉडी लैंग्वेज में वो दिखना चाहिए, नहीं तो पता नहीं चलेगा आप यहाँ क्या कर रहे हो, मुझे नहीं दिख रहा है। मैं ऐसे गई, आप पीछे जाओ ऐसे, फिर ऐसे वापस आई तो, फिर ऐसे आई तो, फिर ऐसे आई तो, नहीं धक्का वक्का मत मारना, आराम से करना, कंट्रोल बॉडी अभी करना, आपका टास्क ही है। आप लोग कुछ कर ही नहीं रहे हो, रेस्पॉन्ड करना, आपको यहाँ पे स्मार्ट होना पड़ेगा, किस तरफ जा रहा है बॉडी, इसके अकॉर्डिंगली मुझे क्या करना है। फिर से करें, अब दिखाओ पीछे, दिखाओ ऐसे, लड़कियां बहुत आलसी बन रहे हो, फिर आगे, फिर साइड, हाँ ऐसा दिखना चाहिए ना, फिर फ्लो दिखना चाहिए। लड़के स्मार्ट, गर्ल्स एंड बॉयज कौन? अभी पता चलेगा। Very good. लास्ट प्रस्तुति है मधुराष्ट्र का। यहाँ ये कौन है? कृष्ण थे बड़े लट्ठे, मैया यशोदा कृष्ण भगवान को सुलाने की कोशिश की तो कृष्ण मैया बोली, चंदा मामा आप जाओ, ये तो सो ही नहीं रहा है, बड़ा तंग कर रहा है। फिर वो सो जाते हैं, मैया निकालती है झूला, झूले में कृष्ण भगवान को सुला देती है, ओढ़ देती है और झूला झुलाते हुए देखती है कृष्ण भगवान के चेहरे को। बच्चा जब सोया होता है कितना शांत लगता है, भले जितना नटखट हो। मैया बोलती है, अधरम मधुरम बदनम नयनम क्या हसीतम, आपका चलना है, आपका घूम घूम के चलना है, आपका नृत्य है, आपका पानी में तैरना है, आपके कपड़े चुराना है, मधुरम वो करे तो मधुरम, और डाली में रख के बोलते हैं नहीं दूंगा मैं तो।
वो बोले तो मथुरा, मटकी भर के पानी लेके जाती है कौन? कृष्ण क्या करते हैं? लेकिन जिसकी मटकी फूटी वो क्या हो गई? वो क्या हो गई? फिर वो क्या की? कृष्ण बोले, उनकी जो बोली है वो है मथुरा। मिट्टी खाते मैया बोलती है, मुंह खोलो तो मुंह में क्या दिखाई देता है? ब्रह्मांड मतलब शंख चक्र गदा पद्मी धारी स्वयं विष्णु दिखाई देते हैं, वो है मथुरा। खेलते हैं बॉल अपने दोस्तों के साथ, लेकिन कहाँ फेंक देते हैं? वो भी है लीला है उनका और मथुरम। पांच में चोली खेलते हैं दोस्तों के साथ, थोड़ा चीटिंग भी करते हैं, लेकिन वो करे तो मथुरम। मक्खन खाते हैं चुरा के, वो भी है मथुरम। बड़ा सा गमला लेके आते हैं, गमले में पानी डालते हैं, रंग छुपा के लेके आते हैं, उसमें मिला देते हैं, अच्छे से घोलते हैं, कपड़े में उतार के दिखाते हैं, देखो भाई कितना सुंदर रंग चढ़ा है। फिर खेलते हैं पिचकारी गोपियों के संग, और गोपियाँ छुपाती हैं अपना चेहरा। ये नृत्य है मधुराष्ट्र का, कोरियोग्राफी बाय गुरु पंकज चरण दास। अधरम मधुरम, बदनम मधुरम, नयनम मधुरम, हसितम मधुरम। Thank you.
एंजॉयड अ लॉट. पता नहीं एक घंटे शायद डेफिनेटली ज़्यादा होगा, दो घंटा हो गया होगा, पता ही नहीं चला आप लोगों के साथ. थैंक यू फॉर दैट. थैंक यू टीचर्स, थैंक यू स्पिक मैके, थैंक यू स्वरूप जी, और फॉर माय वंडरफुल म्यूजिशियंस जो बहुत अच्छे कलाकार होने के साथ साथ बहुत अच्छे ह्यूमन बींग हैं, इनके लिए बहुत बड़ा ताली. थैंक यू. और देखो दस मिनट में करेक्ट चलिए. बहुत बढ़िया.